हैप्पी संडे सबको। संडे वाले दिन स्पेशल बनाकर खाने का मन करता है और रात के डिनर के लिए पापा लेके आई थी पालेंखा को मछली। मम्मी ने बोला कि चलो आज इसी से रेसिपी बनाती हूँ और मुझे ये वाली रेसिपी इतना पसंद है नहीं, लेकिन मम्मी ने बनाया तो चलो आप लोगों के साथ भी रेसिपी शेयर कर देती हूँ। और देख सकते हो तिल में क्या क्या डाला है, मैं ज्यादा कुछ नहीं बताऊंगी। और किस किस को ये रेसिपी पसंद है प्लीज एक बार जरूर ट्राई करेगा, शायद आप लोगों को अच्छा लगे। और देख सकते हो सब्जी होने के बाद मम्मी ने नमक भी टेस्ट किया और बाद में ये मछली डाल दिया, मछली का झोल बनाया है और चावल भी बना लिया है। तो आज के लिए इतना ही, मिलती हूँ नेक्स्ट मिनी व्लॉग में। बाय बाय।